जाऊंगी, मैं खाऊंगी। नहीं ना मम्मा मुझे दे दो। हमारा ये उनका है ना, वो शाम को लेने आएंगे। नहीं मम्मा मुझे केक पसंद है। छोड़ो हमारा, क्या बदतमीजी है, खाने को नहीं मिलता कभी, जाओ यहाँ से। मैंने हमारे को बहुत डांट दिया। ये रहा, हमारे को चॉकलेट केक बहुत पसंद है, आज तो हमारा खुश हो जाएगी। हमारा आपके लिए चॉकलेट वाला केक। अरे वाह मम्मा, ये पूरा आपका है। थैंक